आज जो हम वीडियो स्टार्ट करने लगे हैं ये है सेंट्रो की। ये हुंडई का मॉडल है सेंट्रो। ये हमारे पाकिस्तान में 2000 से शुरू हुआ, 2009 तक ये रहा। 2000 से लेके जो 2003 तक ये मॉडल आते रहे हैं, वो जैसे पाकिस्तान में आजकल वैगन आ रहा है उस तरह की शेप में थे। 2003 से जो 2009 तक ये मॉडल आए हैं वो उसकी शेप चेंज हो गई थी। ये जो शेप है ये न्यू शेप में है, या आप चेक करवाते हैं आपको। इसकी जो फ्रंट देखेंगे ये क्रोम है। ये 2000 से लेके ये 2009 तक आई है ये गाड़ी, लेकिन देखने में ऐसी लगेगी जैसे आजकल मॉडर्न गाड़ियों में से एक है। इसको बंदा कह नहीं सकता जी कि ओल्ड डिज़ाइन है इसका सेंट्रो का। तो पाकिस्तान में जो इस लेवल में गाड़ियाँ आती थी वो थी वैगन आर तो 2009 में आई है। उससे पहले थी महरान आल्टो, कल्टस, इस तरह की गाड़ियाँ थी। लेकिन उन सब गाड़ियों में से ये बेहतर थी, उससे ज़्यादा फीचर भी थे इनके अंदर। कुछ मॉडल इनके ऐसे थे जिनके अंदर ऑटो पावर स्टीयरिंग, पावर विंडो थे। सेंट्रो गाड़ी अगर आप मार्केट से लेना चाहेंगे, अब आपको यूज़ गाड़ी मिलेगी ये। तो यूज़ में आपको ये 2000 मॉडल से लेके जो 2009 तक मिलेगा। 2000 मॉडल तकरीबन इनका 3 लाख का है। तो 2005 मॉडल, 6 मॉडल अच्छी हालत में सारे फंक्शन जो उसके अंदर ऑन होंगे वो आपको मिल जाएंगे 5 लाख के अंदर, 4.5-5 लाख की रेंज में आपको, जो गाड़ी की हालत के ऊपर है। पाकिस्तान में जो महरान गाड़ी है जिसका अभी भी राज है, उससे तो काफ़ी बेहतर है ये पाकिस्तान की गाड़ियों में से इसको लेना मेरा ख्याल, अगर आपके पास ऑप्शन, जो बेहतर ऑप्शन है। इसको देखें आप, अंदर से मैं आपको चेक करवाऊँ। इसकी शेप देखें आप, जो गलाई में शेप है इसकी सारी की सारी ना। तो जो अब आल्टो नई स्टार्ट हुई है, उस आल्टो से भी ये बेहतर है। आल्टो के अंदर अभी भी एसी नहीं आ रहा, जो इसका VXL है। VXL के अंदर आ रहा है पावर स्टीयरिंग है। VXR जो है उसका मॉडल, वो ओनली पावर स्टीयरिंग है उसका, बाकी कोई विंडो वगैरह उसके पावर नहीं है। तो जो उसका VXR है ओनली मॉडल, उसके अंदर अभी एसी भी नहीं है उस गाड़ी के अंदर ना। अगर आप उन गाड़ियों को तर्क करेंगे तब ही सुजुकी वाले हमें बेवकूफ़ बनाना छोड़ेंगे। सुजुकी वाले तो अभी भी हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं कि वो हमें महंगी गाड़ियां दे रहे हैं, फंक्शन इतने उनके अंदर अच्छे नहीं होते जितने अच्छे होने चाहिए। हमें चाहिए कि हम यूज़ गाड़ी लें, यूज़ गाड़ी लेके 4-5 लाख उसके ऊपर काम करवाएं, उससे जो बेहतर गाड़ी है। इसकी जो फ्यूल एवरेज आ रही है वो तकरीबन 14-15 है शहर के अंदर। तो लॉन्ग के ऊपर आपको देगी ये तकरीबन 18। ये इसका इंजन भी EFI इंजन है इसका। इसकी फ्यूल कंजम्पशन काफ़ी अच्छी है। अगर आपको जैनुइन हालत में जो मिले तो तकरीबन आपको जो मिल जाएगी 4.5-5 की रेंज में जो मिल जाएगी आपको। जो सुजुकी आल्टो अब जो इन्होंने नई निकाली है, वो ये कह रहे हैं कि उसकी जो फ्यूल है वो 30 किलोमीटर है। अभी हो नहीं सकता, वैसे वो सुजुकी हमें पहले भी बेवकूफ़ बनाता है, महरान दे के बनाता रहा है। अब उन्होंने आल्टो दी है हमें, उसके ऊपर भी 1.5 लाख उसके ऊपर ऑन है। उसका जो VXL मॉडल है वो 13 लाख कंपनी ने अगर उसकी प्राइस दी है ना, उसके ऊपर 1.5 लाख ऑन डालें, 50,000 उसकी डिशन फेस डालें, वो भी आपको 15 की रेंज में पड़ेगा आपको। तो बेहतर नहीं है कि बंदा मार्केट से जो गाड़ी है यूज़ में वो लेके उसको तकरीबन 4.5 लाख में ले, उसके ऊपर काम करवाए, और काम करवा के 5 लाख में, 6 लाख में एक बेहतरीन गाड़ी बन जाती है। और उसकी भी फ्यूल एफिशिएंसी यही होगी। सुजुकी आल्टो की भी 16, 17, 18 आपको शहर के अंदर देगी, मोटरवे के ऊपर वो देगी आपको 22। तो ये भी आपको शहर के अंदर 14-15 देगी, मोटरवे के ऊपर देती है 19-20। तो प्राइस का जितना डिफरेंट है उतना और किसी चीज़ का कोई डिफरेंट नहीं है। ये तो बहुत मॉडर्न गाड़ी है। वो आज के दौर के लिहाज से भी देखें तो हम लोगों को चाहिए कि हम इस तरह की गाड़ियाँ लें और सुजुकी को बाय बाय कहें। तो सुजुकी फिर हमें असल प्राइस में गाड़ी देगी, जो उसकी प्राइस जेन्युइन बनती है।